नमस्कार साथियों, आज हम रिपेयरिंग करने वाले हैं 30 वाट का छोटा एम्पलीफायर मेरे पास आया है, जो कि ये चालू कंडीशन में है, लेकिन इसका ऑडियो भागा हुआ है। लाइन ये सब में पूरे एम्पलीफायर में पावर सप्लाई सब ओके है, लेकिन इसमें आवाज़, कस्टमर का कहना है कि इसमें आवाज़ नहीं निकल रहा है। तो सबसे पहले हमें देखना होगा दोस्तों, ये ट्रांजिस्टर जिसमें ये कहीं रिपेयरिंग करने के लिए दिया था, ये देख लीजिए, एक ट्रांजिस्टर जो है निकाला हुआ है और दूसरा ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। इसी की वजह से ऑडियो एम्पलीफायर में ऑडियो नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों ये वाला ट्रांजिस्टर भी हमें चेक करना होगा, ये सही कंडीशन में है या ख़राब है। तो जब भी हम ये चेक करें तो बेस और इमीटर का वायर छोड़ा करके हम मल्टीमीटर से चेक करने वाले हैं। अब वीडियो में बने रहें। तो दोस्तों देखिए, ये दोनों ट्रांजिस्टर का वायर हम निकाल लिए हैं। अभी हम चेक करने वाले हैं। चेक करने के लिए मीटर को हम कंटिन्यूटी मोड पर रख लेंगे यहाँ पर, और क्या कंडीशन है वो हम चेक करने वाले हैं। अभी दोनों लेग पर वीडियो में बने रहें। थोड़ी सी वीडियो में ये देखिए, ये दोनों पिन, पहला और दूसरा, कंटिन्यूटी कुछ भी नहीं आ रहा है दोनों तरफ से। यदि अच्छी कंडीशन में रहता तो एक साइड आना चाहिए था रीडिंग, और एक साइड नहीं आना चाहिए, जबकि दोनों साइड ये गायब है। इसका मतलब ये भी ट्रांजिस्टर खराब है, हमें चेंज करना होगा। तो मेरे पास एक अच्छी कंडीशन में नई वाली जो ट्रांजिस्टर है 3055 का, दिखाने का कोशिश करते हैं। शायद दिख नहीं रहा होगा। 3055 का है। पहला पिन और दूसरा पिन चेक करेंगे। देखिए, एक साइड से रीडिंग जो अच्छा रहेगा वो एक साइड से रीडिंग आएगा, और वहीं ये दूसरे सिरे पर हम लगा करके ये बिल्कुल रीडिंग नहीं आएगा, मतलब ये अच्छा है। ये देख लीजिए। तो हम इसको चेंज कर लेते हैं। चेंज करने के बाद थोड़ी सी वीडियो हम स्किप करते हैं दोस्तों, उसके बाद हम चेक करेंगे। तो दोस्तों मैंने ये दोनों लगा दिया हूँ, ये देख लीजिए, और चेक भी कर लिया हूँ, और आवाज़ बिल्कुल ओके हो गया है। आपको बजा के नहीं दिखा सकता हूँ, क्योंकि जो इस मोबाइल से मैं वीडियो बना रहा हूँ वो वीडियो ख़त्म करना पड़ेगा, इसलिए आप फेक वीडियो बिल्कुल भी मत समझिएगा। और ये ब्लूटूथ है, ब्लूटूथ से मैं चेक करके दिखा देता हूँ कि ये ओके कंडीशन में है या नहीं। देखिए, दोस्तों ये ब्लूटूथ कनेक्ट जब दे रहे हैं आवाज़ आ रहा है आपके सामने, देख लीजिए। तो विश्वास करिए, जो छोटे मोटे जो रिपेयरिंग करते हैं या डीजे वाले हैं भाई साहब, वे
इस ट्रांजिस्टर को चेंज करें, अच्छा हो जाएगा। दुकान में जाने से बच सकते हैं। दुकान में जाने के लिए ज़्यादा पैसा ले लेते हैं, इसलिए कुछ ट्रिक हम बता देते हैं। जब भी यदि इस प्रकार का एम्पलीफायर में कोई प्रॉब्लम आता है, आवाज़ यदि नहीं आता है, ऑडियो प्रॉब्लम, यदि आपका एम्पलीफायर पूरा चालू है, यदि ऑडियो नहीं आता है, तो या तो ये ट्रांजिस्टर चेक करें, या तो ड्राइवर बोर्ड में लगे हुए ये दो जो मॉस्फेट लगा हुआ है, ये दो, इसका नंबर है 4007 या 3055। ये दोनों ट्रांजिस्टर में से कोई भी लगा सकते हैं। दोनों 4007 लगाएं या दोनों 3055 लगाएं, काम चल जाएगा। ध्यान रखिए, ये ऑडियो प्रॉब्लम में यदि ये दोनों ट्रांजिस्टर यदि आपका सही है तो ये दोनों मॉस्फेट चेंज करें, आपको 100% आपको ऑडियो प्रॉब्लम का सलूशन मिल जाएगा। आप घर पे ही एम्पलीफायर बना सकते हैं। इससे ज़्यादा यदि प्रॉब्लम आता है तो आपको मिस्त्री के पास ले जाना चाहिए। और मुझे लगता है कि छोटा मोटा जो प्रॉब्लम आता है वो आप घर में ही कर सकते हैं और पैसा बचा सकते हैं। इतना छोटा काम करने के लिए मिस्त्री के पास जाने से बहुत ज़्यादा पैसा वसूल सकता है। 250, 300, 150 जो जैसा है वैसे लेता है। लेकिन अभी मैंने 2 ट्रांजिस्टर चेंज किया और इसका ऑडियो पूरी तरह से सही हो चुका है। ये देख सकते हैं, ये ब्लूटूथ मैंने कनेक्ट करके रखा है। इसको ऑन करने से आवाज़ आ रहा है, आप सुन सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और हर प्रकार का छोटा बड़ा एम्पलीफायर आपको देखने को रिपेयरिंग करने के जो रिपेयरिंग का वीडियो यहाँ पे डाला जाता है। ये देख सकते हैं मेरे पास में ये बड़े बड़े एम्पलीफायर का भी आने वाला समय में ये वीडियो आपको डालेंगे। तो दोस्तों, ये सब देख रहे हैं मेरे पास में इस तरह का भी एम्पलीफायर जो खुला हुआ है वो सब रिपेयरिंग का है। इसका भी वीडियो फ़िलहाल इस एम्पलीफायर जो 30 वाट का है, छोटा एम्पलीफायर है, मैंने रिपेयरिंग कर चुका हूँ। ये दोनों ट्रांजिस्टर चेंज करने से ये पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप सब सही सलामत रहें। धन्यवाद।